कहीं गहराइयों में छिपा है एक रहस्य। आखिर क्या है ये रहस्य, चले देखते हैं। दक्षिण अमेरिका के गहने जंगलों में छिपा है एक जादुई झरना, एंजल फॉल। ये वेनेजुला में स्थित है और ये दुनिया का सबसे ऊंचा झरना है। इसकी ऊंचाई 3212 फीट यानी कुतुब मीनार से 7 गुना ज्यादा। इतना ऊंचा कि पानी गिरते गिरते ही हवा में भाप बन जाता। इसका नाम पड़ा था जेमी एंजल के नाम पर, जो एक पायलट थे जिसने सबसे पहले 1933 में खोजा था। लेकिन यहाँ पहुँचना इतना आसान नहीं है। पहले हेलीकॉप्टर से जंगल के पास जाना पड़ता है, फिर नाव से नदी को पार करना पड़ता है और फिर कई घंटों पैदल चलना पड़ता है, तब जाके इसके पास पहुँचते हैं। और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट देखने के लिए चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर करें।